वज़ीर-ए-आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की तबीयत नासाज हो गई। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आला उस्मान बुज़दार ने तमाम मसरूफियात तर्क कर दी हैं। डॉक्टरों ने सरदार उस्मान बुज़दार को मुकम्मल आराम का मशवरा दे दिया है। आपको बता रहे हैं वज़ीर-ए-आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की तबीयत नासाज हो गई। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आला उस्मान बुज़दार ने तमाम तर मसरूफियात तर्क कर दी हैं। ताज़ा तरीन सूरत हाल जानेंगे। ब्यूरो चीफ लाहौर नासिर नकवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नासिर नकवी साहब, मज़ीद बताइएगा। गुज़िश्ता चंद दिनों से वज़ीर-ए-आला पंजाब उस्मान बुज़दार जो हैं वो उनकी सरगर्मियां बहुत ज़्यादा थी और बहुत ही इजलास की उन्हें सिराहत भी की, मुख्तलिफ दौरे भी किए। कुछ लोग कह रहे हैं थकान की वजह से, लेकिन फिलहाल उनका कोरोना टेस्ट भी किया गया और डॉक्टरों ने उनको मुकम्मल आराम की हिदायत की है। वज़ीर-ए-आला पंजाब की तबीयत की नासाजी की वजह से तमाम तकरीबात और तमाम उनकी जो मसरूफियात थी उन्हें ख़त्म कर दिया गया है और मुलतवी कर दिया गया है। लेकिन उसके बाद ताहम अभी ये बात सामने नहीं आई, क्योंकि कोरोना टेस्ट जो किया गया है अभी उसका मुस्बत या नेगेटिव का कोई रिजल्ट सामने नहीं आ सका कि आया तो लोगों से मिलने और मुख्तलिफ तकरीबात में अपनी मसरूफियत जारी करने की वजह से कहीं वो भी कोरोना में तो नहीं मुब्तला हो गए। अभी ये नहीं कहा जा सकता, लेकिन उनकी तबीयत नासाज है और डॉक्टरों ने उन्हें कहा है कि आप मुकम्मल आराम करें, लिहाजा तमाम तकरीबात जो है मुलतवी कर दी गई। जी बहुत शुक्रिया नासिर नकवी साहब, आप हमें अपडेट कर रहे थे।